एक छोटे से गांव में रोहन नाम का एक लड़का रहता था। उसके घर की हालात ठीक नहीं थी, लेकिन उसके सपने बहुत बड़े थे। रोहन हर सुबह नदी के किनारे बैठकर अपनी किताबों से पढ़ाई करता, क्योंकि घर में बिजली नहीं आती थी। एक दिन गांव में एक नई टीचर आई। उसने रोहन को पढ़ते देखा और पूछा, तुम यहां अकेले क्यों पढ़ते हो? रोहन मुस्कुराया, मैम, मैं बड़ा होकर इंजीनियर बनना चाहता हूं, इसलिए पढ़ रहा हूं। टीचर उसकी लगन देखकर रोज उसकी मदद करने लगी। धीरे धीरे रोहन गांव के सबसे तेज बच्चों में शामिल हो गया। साल बाद जब एग्जाम का रिजल्ट आया, रोहन पूरे जिले में टॉप कर गया। जब वो अपनी टीचर के पास भाग कर गया, उसने रूह से निकलकर कहा, मैम, मेरा सपना सच हो गया। टीचर ने उसके सर पर हाथ रखकर कहा, रोहन,